दोस्तों ये है ओल्ड पीसी को अपग्रेड करने की सीरीज का पहला पार्ट, जिसमें मैं आपको जो मैंने ऑनलाइन एसएसडी मंगाई है उसे ओपन करके दिखाऊंगा और साथ ही इसे किस तरीके से अपने पीसी में लगाना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैं अपनी ऑफलाइन मार्केट में गया था तो वहाँ पे मुझे जो एसएसडी के रेट काफ़ी ज़्यादा हाई लगे थे, इसलिए मैंने इसे अमेज़ॉन से मंगा लिया था, क्योंकि अमेज़ॉन में जो रेट था ऑफलाइन मार्केट से 200 से 300 रुपये कम था। तो मैंने WD की SSD चूज़ की थी। वहाँ पे ऑनलाइन में हमें सैनडिस्क की भी मिल जाती थी, लेकिन मुझे इसकी रेटिंग ज़्यादा लगी तो इसे मैंने मंगा लिया। यहाँ पे आप लोग कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी है, आप लोग चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको इसे ख़रीदना है तो आप लोग नीचे दी गई लिंक से जाके अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। आप लोग चाहें तो सैनडिस्क की भी ख़रीद सकते हैं। अगर आप लोगों का बजट हो तो आप लोग सैमसंग की भी ख़रीद सकते हैं। तो जैसे ही मैंने ये SSD खरीदी तो मुझे ऐसा लगा कि क्या मैंने इसमें 2500 रुपये लगाए हैं। मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा, इतनी पतली सी इतनी हल्की सी चीज़ पे मैंने 2500 रुपये लगाए हैं। कितनी अजीब बात ना, एक बहुत ही ज़्यादा हल्की है दोस्तों ये SSD, एकदम प्लास्टिक की। ऐसे क्वालिटी तो देखने में ऐसा लग रहा है कि एकदम खाली डिब्बा है, बिल्कुल क्या बताऊँ मैं। अब तो इसकी परफॉर्मेंस पर ही दिखना पड़ेगा, एकदम खाली डिब्बा लग रही है ये, एकदम पतौआ टाइप की। ये देखिए, जब आप लोग खरीदेंगे आप लोग कहेंगे ये मैंने क्या मंगा लिया 2500 रुपये का, एकदम। ये देखिए, तो जहाँ तक इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो तो बिल्कुल भी मुझे अच्छी नहीं लगी पैसे के हिसाब से। इसका वज़न देखते हैं, इसका वजन है 32 ग्राम। तो चलिए बिल्ड क्वालिटी को ध्यान में ना रखते हुए इसके परफॉर्मेंस को देखेंगे अगले वीडियो में कि हमारे कंप्यूटर के परफॉर्मेंस को कैसे बूस्ट करती है। तो चलिए अब हम लोग इसे अपने CPU में लगा लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग CPU का एक तरफ का कैबिनेट ओपन कर लेंगे। तो इसे तो ओपन करना आप सभी लोगों को पता ही होगा। तो इसे हमें ओपन कर लिया है और यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि मेरे वाले जो CPU में केवल 2 ही स्लॉट हैं, केवल 2 ही वायर हैं SATA के। तो मैं क्या करूँगा, अपनी जो DVD राइटर है उसका वायर निकाल के, जो SATA वाला उसका SATA पावर कनेक्टर, उसका SATA डाटा केबल मैं DVD वाले का निकाल के अपने सिंपली SSD में लगा लूँगा, क्योंकि मुझे DVD का काम नहीं लगता है। तो सिंपली आप लोग इसे इस तरीके से लगा सकते हैं। अगर आप लोगों में एक एक्स्ट्रा SATA का वायर है तो और भी बढ़िया बात, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो इस तरीके से हम लोग अपने PC में आसानी से SSD को लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया SSD के बारे में और आपको लगा के भी बताया कि किस तरीके से लगाना है। तो एक बार मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, अगर आपके CPU में एक एक्स्ट्रा SATA पावर केबल और SATA का डाटा कनेक्टर वाली केबल है तो आपको DVD राइटर निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका PC भी मेरी PC की तरह ओल्ड PC है और उसमें आपको कोई एक्स्ट्रा SATA का डाटा केबल नहीं मिलता है तो आपको अपनी DVD राइटर को निकालना पड़ेगा और उसकी जगह ये लगाना पड़ेगा अपना SSD। और वैसे भी हम लोगों को अब DVD राइटर की बहुत ही कम ज़रूरत पड़ती है। और अब आप लोग सिंपली इस वाले यानी कि SSD में अपनी विंडोज़ को इंस्टॉल कर लीजिए और अपनी दूसरी वाली यानी कि HDD हार्ड डिस्क को एज ए सेकेंडरी स्टोरेज की तरह यूज़ कीजिए। तो यही फ़ायदा मिलेगा आपको SSD लगाने का। और मान लीजिए बाई चांस कभी आपको ज़रूरत पड़ती है DVD राइटर को लगाने की, तो आप लोग सेकेंडरी स्टोरेज को ही निकालिएगा गलती से भी, जिसमें विंडोज़ इंस्टॉल की है उसे मत निकाल दीजिएगा कनेक्शन से। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इस समय आपकी स्क्रीन पर जो वीडियो क्लिप चल रही है वो इसके अगले पार्ट की है, जिसमें मैंने SSD को लगा के उस पर विंडोज़ इंस्टॉल करके इसका परफॉर्मेंस चेक किया है और ये देखा है और दिखाया भी है आप लोगों को कि कितना परफॉर्मेंस बूस्ट हुआ है पहले के मुकाबले, बूटिंग टाइम कितना कम हुआ है और ट्रांसफ़र स्पीड कितनी बड़ी है, वो सभी मैंने आपको दिखाया है। तो आप लोग उस वीडियो को भी देखिएगा। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपके किसी दोस्त को ऐसी वीडियो की ज़रूरत हो तो उसे इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और हाँ, इसका आने वाला नेक्स्ट पार्ट भी ज़रूर देखिएगा। और इसके अलावा भी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आपसे अगले एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में।